अभी कुछ समय पहले ये जो डुओपोड्स हैं हमने इनका रिव्यू किया था, एक वीडियो बनाई थी, वहाँ पे भी हमने जिक्र किया था, जिक्र जो भी होता है बट हमने किया था कि जो वॉल्यूम की प्रॉब्लम है इसके एक पॉड में, मतलब जो ज़्यादातर है 90% लोगों का इशू ये आ रहा है कि जो इसका लेफ्ट वाला पॉड है कुछ टाइम के बाद में, मतलब 2 से 3-4 महीने के बाद में उसमें जो वॉल्यूम है वो आना बंद हो जा रही है, आवाज़ आना या तो बिल्कुल बंद हो जा रही है, या फिर मतलब अगर 100% की वॉल्यूम है तो राइट तो परफेक्ट काम कर रहा है, बट लेफ्ट वाले में 20 या 30% की वॉल्यूम जैसा जो सुनाई है वो दे रही है। मतलब कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि इसमें जो साउंड है उसका इशू देखने को मिल रहा था। अब यार उसका जो रिव्यू था वहाँ पे तो मैंने इसके मतलब 5 में से 4.5 रेटिंग दी थी लगभग, वीडियो में बना चुका हूँ, उसका मतलब लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे तामझाम करने के बाद में जब भैया लोगों के सारे जो कमेंट्स आने लगे कि भाई ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, तो उसके बाद में जिम्मेदारी बनती है हमारी। मीवी के 2-3 लोग कांटेक्ट में थे कंपनी के, मैंने उनसे बात की तो वहाँ से हमें इसका सॉल्यूशन देखने को मिला है। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मतलब आपके जो डुओपोड्स हैं ये वीडियो पूरी देखने के बाद में परफेक्ट काम करना शुरू कर देंगे, लेकिन रिक्वेस्ट है वो ये कि अगर आपके डुओपोड्स काम करना शुरू कर दें परफेक्ट, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। बाकी मेरा नाम हिंद गुर्जर है, मेरे नाम से एक चैनल और है जिस पे हम मतलब हर महीने 3-4 वीडियो बनाते हैं कॉमेडी की, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे भी सब्सक्राइब कर देना। खैर अब बढ़ते हैं इसका जो प्रॉब्लम है उसे सही करने की तरफ। तो हमें करना कुछ नहीं है, मतलब सिंपली जैसे ही हम ये जो इसका कैप्सूल है इसे जैसे ही हम ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद में जो डुओपोड्स के ऊपर जो लाइटनिंग है वो जलना शुरू हो जाती है, और आप देखेंगे कि आप जैसे ही इन दोनों को बाहर निकालते हैं कैप्सूल से, तो एक जो पॉड है वो तो कंटिन्यू ब्लिंक करते रहता है, बट जो दूसरा है वो रुक जाता है। तो जो पॉड है वो जो ब्लिंक करते रहता है कंटिन्यू, उस पर आपको कंटिन्यू 6 टाइम्स टैप करना है, यानी कि लगातार इसका ये है जो, मतलब आप देख पा रहे होंगे शायद, अरे आजा फोकस में, ये है जो आपको दिख रहा है मे बी जहाँ पर ब्रांडिंग है, इस पे कंटिन्यू 1 2 3 4 5 6 ऐसे कंटिन्यू 6 बार आपको टैप करना है। अच्छा हुआ गया, जब मैंने कंपनी के बंदे से बात की तो उसने बोला ये, अच्छा जो 6 महीने तक की इसकी वारंटी है, मैंने आपको जो रिव्यू वाली वीडियो है उसमें बोला था कि अगर 6 महीने तक आपके इस डुओपोड्स में कोई दिक्कत आती है तो आप कंपनी को एक्सचेंज कर सकते हैं। तो एक्सचेंजिंग को लेकर भी बात हुई तो उन्होंने बोला कि हम हर यूनिट को एक्सचेंज नहीं कर सकते, वारंटी है, अगर कोई दिक्कत होती है तो उस पर जितनी हेल्प होगी हम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो फिलहाल जो दिक्कत थी वो थी साउंड की। तो साउंड में ये है कि आपको जब आप कंटिन्यूस पे 6 बार टैप करेंगे तो ये हो जाएगा आपका रिसेट, और रिसेट होने के बाद में ये फिर से एज ए नए डुओपोड्स की तरह काम करने लगेंगे, और ये प्रॉब्लम 99.9% बिल्कुल यहीं से सॉल्व होगी। अगर उसके बावजूद भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो उसके बाद में ये जो टिप्स है ये हटानी पड़ेंगी, और उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑडियो फिल्टर देखने को मिल जाता है जो कि वॉइस को फिल्टर करने के बाद में भेजता है। और उसका दूसरा काम ये होता है कि जो बाहर का धूल धब्बा डस्ट वगैरह जो पार्टिकल्स होते हैं वो इसे अंदर जाने से रोकता है। तो कई बार प्रॉब्लम उससे नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि वो जो फिल्टर है, फिल्टर कंटिन्यू उस पर लगा रहता है, तो जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो उसे कर देते हैं ब्लॉक, और जिसके बाद में वॉल्यूम आना हो जाती है कम, या फिर साउंड की जो प्रॉब्लम है हमें मेनली वहीं से देखने को मिलती है। अच्छा, जब मैंने इसे रिसेट किया तो रिसेट करने के बाद में लगभग 80 to 90% वो जो साउंड थी अच्छी सुनने को मिल रही थी, बट उसके बावजूद भी जो राइट वाला था, मतलब दहना वाला परफेक्ट काम कर रहा था, लेकिन लेफ्ट वाला इतना अच्छा काम नहीं कर रहा था। उसके बाद में मैंने इसका फिल्टर हटा के फेंक दिया, और आपको यकीन करना पड़ेगा मेरी बात पे, अब दोनों बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहे हैं। बाकी आपका अगर यही सेम प्रॉब्लम है तो आप एक बार ये जो मैंने तरीका आपको बताया है ये आप करके देख सकते हैं, बिल्कुल 100% आपका भी जो दिक्कत है सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होता है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, और भैया आगे की जो कार्रवाई है की जाएगी, कंपनी वालों से बात की जाएगी, जितना जो कुछ मेरे थ्रू हो सकता है आपको फुल सपोर्ट दी जाएगी। बाकी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है ना तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, और हमारा जो दूसरा चैनल है हिंद गुर्जर के नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में उस पर भी आपको अपना जाके प्यार दिखाना है। बाकी आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई सवाल या सजेशन है तो जरूर दर्शाएं अपनी इच्छा को कमेंट सेक्शन में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद वेरी मच।